बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज आज तातिर आश्वस्ति देव भयंकर कालबैशाखी पृथ्वीर 10 उत्तप्त सहर तालिकार स्थान पाई बौद्ध बारिपदा तेज जाना संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक वीडियो को सेयार कर जदि फ्रेंड्स आपने आमर चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवल सब्सक्राइब बनाती तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज सारा राज्य में ग्रीष्म लहरी चलता बेले गतकाली सबुठ उत्तप्त सहर रेकर्ड भांगी बौद्ध और बारिपदा 30 सहर में तापमात्रा 40 डिग्री ऊपर रही है। तेज हिट वेव को नहीं मयूरभंज केन्दुझर और अनुगुल जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर बालेश्वर जाजपुर ढेंकानाल बौद्ध कंधमाल खोर्धा कटक केन्द्रापड़ा और जगतसिंहपुर जिलार किसी स्थान में ग्रीष्म लहरी नहीं येलो वार्निंग जारी कर आज कालबैशाखी सामान्य आश्वस्ति देपारे बोली कहुच्छे। आज दक्षिण ओडिशा समेत राज्यर विभिन्न स्थान में भयंकर कालबैशाखी होपारे एसहित बिजुली घड़घड़ी और 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहर संभावना अच्छी। 24 तारिख पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में भयंकर कालबैशाखीर प्रभाव रहीपर बोली पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। तेज यार प्रभाव में विभिन्न स्थान में भिन्न तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री ह्रास नहीं पूर्वानुमान करपटे पृथ्वीर 10ଟି उत्तप्त सहर मध्य बारिपदा और बौद्ध स्थान पाई। तेज विश्वव्यापी पाणीपाग संबंध में अध्ययन और तथ्य रखुवा संस्था OGMET पक्षर यह तथ्य प्रकाश पाई। यह सहित बौद्ध और बारिपदा देशर सबुठ उत्तप्त सहर और एशिया महादेश में तृतीय उत्तप्त सहर भाव परिगणित होइछे। तेज चलित वर्ष में गतकाली प्रथम थर पर 2ଟି सहर में ताती 45 डिग्री अतिक्रम करता बेले 13 सहर तापमात्रा 43 डिग्री किंबा अधिक रेकर्ड कर।